اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. حضرات زیوکار، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی توفیق دے نال سانو اول وقت اندر خطبہ جمعہ اندر اپنے گھر بیٹھنے دی سعادت نصیب فرمائی. یہ صرف اللہ دی رحمت ہے. میں دعا کرنا محبت نہ آمین کہنا، اے میرے اللہ، ساڈا اول وقت آنا، خطبہ سننا سنانا اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور کر کے اللہ ساڈے بیماراں نوں شفا عطا کر دے. آمین. اللہ جڑے ساڈے فوت ہو گئے نے انہاں دی بخشش فرما دے. آمین. یا الہ العالمین، جڑے جتنی توجہ دے نال بیٹھے نے اور جنہاں دی جس قدر زیادہ توجہ اللہ اور اس دے رسول دیاں باتاں والے، اللہ پاک انہاں نوں اونی جلدی بیت اللہ دے حج اور عمرے نصیب فرما دے. آمین. اور سانوں کل قیامت والے دن بغیر حساب دے اپنی جنت دا داخلہ نصیب فرما دے. آمین. حضرات ذی وقار، بڑے ہی اختصار دے نال میں اج دے خطبہ جمعۃ المبارکہ اندر قرآن پاک دے 30 پارے اندر اللہ پاک نے ایک مضمون بیان کیتا ہے. وہ پورے قرآن پاک دا جڑا موضوع ہے نا، 30 پاریاں چ جڑا بیان ہویا قرآن پاک اندر، او دا خلاصہ بلکہ وہ پورا موضوع انشاءاللہ میں اج تہاڈے پیشے خدمت کرنا ہے. توجہ مہربان ہے حضرات ذی وقار، او سارے موضوع دا خلاصہ اے وے کہ جو کچھ کرنا ہے ہنے ہی کر لو، کل نہ ڈیکو، پرسوں نہ ڈیکو، اگلا ہفتہ نہ ڈیکو، یہ نہ کہو اگلے مہینے کر لیں گے، اگلے سال کر لیں گے، بلکہ یہ بھی نہ کہو کہ صبح کر لیں گے. جو کرنا ہے اسے کڑی کرو، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک اندر نقل فرمایا ہے کہ کئی لوگوں دے نقصان ہو گئے، پریشان ہو گئے، وہ بعد چوہندے سن یا لیتانی. اج قرآن دا موضوع میں بیان کرنا ہے یا لیتانی. اے یا حرف ندا مبالغے واسطے، چونکہ گرامر دے طلبہ بھی تشریف فرما نے. لیتا حروف مشبہ بالفعل، نون وقایا، یا متکلم ادا اسم ہے، اگلا جملہ یہ خبر ہے. ہائے کاش یار، کاش میں کر لیندا، کاش میں کر لیندا. اللہ پاک نے قرآن پاک اندر دو واقعات دنیا دے بیان فرمائے نے کہ نقصان ہون تو بعد، گھاٹا ہون تو بعد، پیچھے رہن تو بعد انہاں نے آکھیا کہ کاش اسی. لیکن اب کیا فائدہ جب چڑیاں چگ گئیں، ادا کوئی فائدہ. تو میں کدی مثال دے کے سمجھانا، تو یہ سیانے بندے بیٹھے ہو، تسی مینوں اج ایک گل کہو کہ شیخ صاحب، تسی جو اج بوری والے جانا ہے یا ملتان جانا ہے،
ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਕਮਾਲੀਆ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਅੱਗੇ ਟੋਏ ਆਉਂਦੇ ਜੇ ਅੱਗੇ ਟਿੱਬੇ ਆਉਂਦੇ ਜੇ ਖੱਡੇ ਜੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਜ਼ਰਾ ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਲੰਘਿਆ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾਇਆ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਟੋ ਵੀ ਦਿਖਾਈਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁਸਾਫਰ ਉੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਦੇ ਦੱਸਣ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਮਝਾਉਣ ਦਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰੇ, ਠਾਹ ਕਰਕੇ ਟੋਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਡੀ ਨਿਕਲ ਗਿਰ ਜਾਏ, ਆਪ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਗੱਡੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਤੇ ਹਜੇ ਸਾਹ ਬਾਕੀ ਹੋਣ 'ਤੇ ਕਵੇ ਯਾਰ ਬਿਹਤਰ ਸੀ ਮੈਂ ਆਖੇ, ਕਾਸ਼ ਕੇ ਮੈਂ ਆਖੇ, ਬੋਲੋ ਕਾਸ਼ ਕੇ ਮੈਂ ਆਖੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਆਖੇ? ਹੁਣ ਤੂੰ ਆਖੇ ਜੀ ਲੱਗਣਾ ਗੱਡੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਆਪ ਤੂੰ ਹੀ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ? ਬਸ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਸਾਲ ਦਿੰਦਾ, ਅੱਜ ਦੇ ਮੌਜੂ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਹੈ ਵੀ ਦੇਖੋ, ਕੋਈ ਸਾਥੀ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਪੁੱਤਰ ਫਲਾਂ ਟਾਈਮ ਡਾਕੂ ਲੰਘਦੇ ਨੇ, ਚੋਰ ਲੰਘਦੇ ਨੇ, ਪੁੱਤਰ ਕੁੰਡਾ ਮਾਰ ਕੇ ਰੱਖੀ, ਬੱਚਿਆ ਉਹ ਬੇਟਿਆ ਉਹ ਤਾਲਾ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖੀ, ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਸੁਣੀ ਅਣਸੁਣੀ ਕਰਦੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਦੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝਦੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਬੈ ਕਹਿ, 100 ਚੋਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਐਸਾ ਮਿਲੇਗਾ ਜਿਹਦੀ ਅੱਖ 'ਚ ਹਯਾ ਹੋਏ ਅਤੇ ਅਦਬ ਹੋਏ, ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਘੂਰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ, ਬਾਪ ਅੱਗੇ ਮੱਥੇ ਵੱਟ ਪਾਉਂਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ, ਬਾਪ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ, ਬੁੜਬੁੜ ਕਰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ, ਦੀਨਦਾਰ ਘਰਾਂ ਦੇ ਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਫੇਸਬੁੱਕ ਨੇ, ਇਸ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਬੜੀ ਤਬਾਹੀ ਫੇਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕੁੰਡੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰਹਿ, ਬੂਹੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰਹਿ, ਚੋਰ ਆਏ, ਡਾਕੂ ਆਏ, ਸਮਾਨ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਗਏ, ਸੂਰਜ ਚੜ੍ਹਿਆ, ਇਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਝੁੱਗਾ 'ਤੇ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਪਿੱਛੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉੱਠ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਯਾਰ ਕਾਸ਼ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਮਲ। ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣਾ, ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਗੂਠੇ ਦੇ ਕੇ ਮੈਂ ਕਈਆਂ ਬੁੱਢੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ, ਮੇਰਾ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ? ਦੁਖੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਸੁਣਨਾ, ਵਜ਼ਾਇਫ ਦੱਸਣਾ, ਮਸ਼ਵਰੇ ਦੇਣਾ, ਦੀਨ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਕਰਨਾ, ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਹੌਕੇ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ, ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਖਾਮਦ ਨੇਕ ਬੜਾ ਸੀ, ਅੱਛਾ ਬੜਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਸਤਾਉਂਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਲੈਂਦੀ, ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਖਿਦਮਤ। ਹੁਣ ਕੀ ਫਾਇਦਾ? ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਖੱਤੇ ਪਈ ਰਹੀ, ਉਹਦਾ ਖਾਂਦਾ ਵੀ ਰਹੀ, ਉਹਦੀ ਖਾਂਦਾ ਵੀ, ਉਹਦੇ ਘਰ 'ਚ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਾਧਾ ਵੀ, ਉਹਦੇ ਮਤਹਿਤ ਵੀ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਉਹਦੀਆਂ ਬਖਤੋਈਆਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ ਕੀਤਾ, ਕਾਸ਼ ਇਹ ਕੰਮ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਦੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਦੁਖੀ ਮਰ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਿਸ ਕਮਰੇ 'ਚ ਉਹਦਾ ਬਾਪ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਸ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਜ਼ਬਾਨ ਆਪਣੀ ਫੇਰਦਾ ਸੀ, ਵਜ੍ਹਾ ਪੁੱਛੀ ਕਿਉਂ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਖੈਰ ਸਾਡੇ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਘਰ 'ਚ ਠਹਿਰਾਇਆ, ਅੰਮੀ ਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ, ਅੱਬਾ ਜੀ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਅਤੇ ਅੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਣ ਇਕੱਲੇ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਬੱਚਿਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾ। ਮੈਂ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਘਰ ਲੈ ਗਿਆ, ਖੈਰ ਬੇਗਮ ਨੇ ਪੁੱਠੀਆਂ ਚੁੱਕ ਲਈਆਂ, ਉਹਨੇ ਖੁਲਾਸਾ ਇੱਥੇ ਮੁਕਾਇਆ, ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖ ਲਿਆ ਅਤੇ ਜਾਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤਰਲਾ ਤਫਾ ਲਾ ਕੇ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਸਨ ਮੇਰੇ, ਛੱਡ ਮੈਂ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਂ। ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਕਮਰਾ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਸਟੋਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉੱਤੇ ਘਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਖੈਰ ਉਸੇ ਹੀ ਪੁਰਾਣੀ ਪਲੇਟ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਬੜੇ 6 ਬਰਤਨ ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਸਾਡਾ ਘਰ ਸੀ, ਉਸੇ ਟੁੱਟੀ ਪੁਰਾਣੀ ਪਲੇਟ 'ਚ ਉਹਨੇ ਸਾਲਣ ਦੇਣਾ, ਕਦੀ ਧੋਣੀ ਕਦੀ ਨਾ ਧੋਣੀ। ਇੰਝ ਹੀ ਬਾਪ ਮੇਰਾ ਉਦਾਸ ਤਨਹਾਈ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਮਾਮਲਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਲ ਆਖਰ ਮਰ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਰਾਦਾ ਇਹ ਬਣਿਆ ਕਿ ਚਲੋ ਇਸ ਕਮਰੇ 'ਚ ਇਹ ਕਮਰਾ ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਪਲੇਟ ਪਈ ਸੀ ਇੱਕ ਟੁੱਟੀ ਜਿਹੀ ਪੁਰਾਣੀ ਜਿਹੀ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸੀ 14 ਸਾਲ ਦਾ, ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਫੜ ਲਈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁੱਤਰ ਸੁੱਟ ਪੜਾਂ, ਤੂੰ ਕਰ ਲਈ ਫੜ ਲਈਏ? ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਬੂ ਜੀ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫੜੀਏ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਪਲੇਟ 'ਚ ਦਾਦਾ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸੇ ਪਲੇਟ 'ਚ ਹੀ ਖਾਣਾ ਦੇਣਾ। ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਆਉਂਦਾ ਕਾਸ਼ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਜਿੱਬ ਆਪਣੀ ਮੜਨ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਾਨਵਰਾਂ ਵਾਲਾ ਸਲੂਕ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਕਾਸ਼ਵਾਸ਼ ਦਾ ਫਾਇਦਾ? ਬਸ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ,
सच्चियां गल्लां जे तुहानूं मैं हर जुमे दसना मैं दर्जनों लोग जानना जड़े आंदे हन इंशाअल्लाह कल नमाज पढ़ांगे किदण मैनूं 10 साल हो गए ने मैं कईआं बंदिआं नूं सुण लिया कि इंशाअल्लाह अगले साल हज ते जाणा है कदों हुण अज वेख लो किहो जिहियां रुकावटां हो गईआं ने 29,000 का उमरा सी मैं अपनी होश अलहमदुल्ला सब तो पहला जो उमरा किया 29,000 रुपए का किया 28,000 रुपए का विड होटलिंग सारा कुछ तो हूँ उमरा जोड़ा 2,40,000 से टुर गया ऐ जेन चो कट दौ कल करना है परसों करना है हुणे ही करना है जुमे च बैठे ही इरादा करना है जुमे तो फौरन बाद अमल करना है अल्लाह पाक ने यह मौजू कुराने पाक दियाँ कई जगह बयान किया जोड़ा दीन का काम आना बिस्मिल्ला पढ़ के कर दौ ए अल्लाह पाक फरमाते ने या लई तनी कुन तो माहम फूजा फौदन अजीमा सियाबा दिया सफा जो कुछ मुनाफक लोग भी वड़े सन वो सिर्फ अपना फायदा वेंदे हन जे तो उन्होंने 100% पता लग जाता ना कि इत्थे कद उच्चा होएगा बल्ले बल्ले होएगी चार पैसे भी मिलने सियाबा ना मिल जाते तो जिथे वेंदे ना भाई इत्थे कोई थोड़ी जी भुगतनी भी पैनी है कोई धक्के भी पैने हैं फौरन पिछे हो जाते इन जी सहाबा इकराम गया अल्लाह पाक ने माले गनीमत दी बड़ा कुछ दिता तो जो सहाबा इकराम वेख्या ने कि अल्लाह ने इन्हों इन्नी इज्जत दी है इन्ना माल दिता है गुरबत मुक गई ने फिर इन्हें मुनाफका आखिया या लई तनी कुन तो माहम फूजा फौजन अजीबा काश असी भी इन्हों के नाल टुर जाते काश असी बहाने ना मारते भाई जिथे दरस आ टुर जाओ जिथे दीन का फायदा है टुर जाओ जिथे अल्लाह रसूल की गल है टुर जाओ रब तुहानू जाया नहीं करेगा मैं तुहानू कई बंदे दस सकना अज जो कहिंदे ने यार बेहतर सी दीन की बुनियाद ते उत्थे रिश्ता कर ही दिंदे अज उस मुंडे नू अल्लाह ने सारा कुछ ही दिता है काश असी रिश्ता कर ही दिंदे हुण काश वाश का कोई फायदा अज माशाला तुम सूरह काफ वेखीए सूरह काफ चो दो बाग वाले का वाकया आता है ना एक दा बहुत बड़ा बाग सी ते नहर चल दियां सन बड़ा फल फरूट सी एक दीनदार ने आख्या तेरे ते मालक का करम करम हो गया है मालक अगे झुक यार रब रब कर लोग धक्के खाते फिरते ने तेनू मालक ने इन्ना नवाजा आंदा जा जाके काम कर मालक मालक लई फिरना है मेरिया क्वालिटियां का नतीजा है मेरे च कोई काबिलियत थोड़ी है मेरी को अप्रोच थोड़ी है की तू मालक मालक करता फिरना मेरे कारीगर मेरी निगरानी मेरी अख ऐ माण मार गया ना अज बंद उन्हें कहा ना इस तरह कर अल्लाह ने एक झटके च तेरे सारे मामले नू बर्बाद कर देना उन्हें कहा जा जाके काम कर कह माशा अल्लाह ला कुवत इल्ला बिल्ला नहीं समझिया एक मिनट के अंदर आंधी तूफान आई अल्लाह तबारक व तआला ने हरे भरे बाग नू चटियल बना मैदान बना दिता फिर उन्हें उत्थे आखिया या लई तनी लम उशरिक बे रब्बी अहदा हाय काश ए या जड़ी आउंदी है ना बेटा रूफे मुशब्बा बिल फेल ते ए होर इहदी इहदे च मुबालगा पैदा कर दी है काश मैं अपने रब ना शिरक ना करदा बस यार पहले ही शिरक ना करो हाँ मेरे भाई पहले कहो हाँ जो दिता है रब दा सारा मालक का करमो फजल है बाहर सूरत मैं अज कुरान का मौजू बड़े इख्तसार के नाल तुहानू सुनाना है ये पूरे कुरान च तकरीबन 10 कैतां ने 8 तुहानू मैं सुना 2 सुनातियां ने 8 रह गई ने 8 आयतां का तर्जमा सुन लो कि किहड़े-किहड़े मोड़ ते बंदे ने कहना यार काश मैं आ कर लैंदा लेकिन यह जिहड़ी आरजू है ना भी बतौरे सजा ही होएगी उहदी आरजू पूरी होनी नहीं हुण बिलखसूस मरन तो बाद जिहड़ियां 8 आरजूआं ने ना वह मैं तुहानू सुनानियां ने जिहड़ियां उत्थे मुख्तलिफ बंदियां ने करनियां ने दुआ करो अल्लाह पाक सानू इस कैटागरी तो महफूज फरमाए अल्लाह पाक साडियां ख्वाहिशां दुनिया दे भी पूरियां फरमाए ते अल्लाह पाक फरमांदे ने वालकुम मा तश्तही अनफुसुकुम कई मेरे बंदे होणगे असी उहनां दीआं आरजूआं नूं छड्डना दूर दी गल ए रिजैक्ट करना दूर दी गल ए उन्होंने दिल से अजे चाहत ही पैदा होएगी जो चाहत पैदा होएगी जुबान से आने तो पहले पहले असं उन्होंने चाहत को पूरिया कर दिया जिन्होंने मिन बिन वेखिया साडा हिजा किया होगा हजे दिल च एक चाहत ही पैदा होएगी
फरमाया साढ़े फरिश्ते गलमान होरा खिदमत गुजार सब ख्वाहिशा पूरिया उन्हों दिया कर देंगे अल्लाह सानू भी उन्हों चो फरमा दे। ते कई लोग आरजुआ करनगे काश इंज हो जाए काश इंज हो जाए, अल्लाह ने फरमाना दफा हो जाओ दूर हो जाओ तुहाडे ते लानत तुहाडे ते फटकार। तुहानू वक्त दिता सी अकल दिती सी तुहाडे वल नबी घलिया सी तुहाडे वल कुरान जुमे हुंदे सन मेरे दीन दे पहरेदार हौका देंदे सन तुसीं सुनी अनसुनी कर देंदे सो। परसों की गल है मेरी गड्डी च एक बंदा बैठा मैं इधर पिशावर साइड प्रोग्राम ते गया ते उन्हूं मैं कहा यार यार चेहरा ही नबी पाक दे मुताबक बना लै नबी पाक दा सामना किवें करेगा मुसलमानों यार इन्ने झाके खुल गए ने मुसलमाना दे जद्दी पुश्ती ओ दीनदार घर ना घराने ना उस बच्चे का तलक आ। मैनू अगों पता की आंदा आंदा मैं कहड़ा कोई नबी पाक दा कल्ले ने सामना करना होर भी करना मैं भी कर लाँगा। उदो तो कहना काश यार शकल ही नबी पाक वर्गी कर लेंदा काश यार मैं अपने रब नू विखांदा मैं किन्ने क पानी चा ते मालका तैनू बगैर वेख्यो मैं किन्ना टुट के चाहना तेरे हका महादा किन्ना हया करना काश यार मैं अपने रब नू अपना आप विखांदा कि अल्लाह मैं तेरे नाल किन्ना मुखलस हाँ। लेकिन उदो काश वाश किसे काम आउणी लो अठ किस्म दियां लोगों ने आरजुआं करनियां ने जरा तरतीब ना थोड़ा जा तर्जमा सुन लो ते गल मुकाइए। इलाहुल आलमीन ने की फरमाया है अल्लाह फरमा रहे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह पाक दी बारगाह अंदर कई लोग आरजुआं करनगे कई लोग अपनियां ख्वाहिशां जाहिर करनगे। सुनो लोगो जिहड़ी सब तो पहली एक ख्वाहिश जाहिर होएगी अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा कहणगे या लैताना अतान अल्लाह व अतान रसूला। एक आरजू एक टोला ए करेगा काश असी अल्लाह दी मन के आउंदे काश असी अल्लाह दे रसूल दी मन के आउंदे या लैताना अतान अल्लाह व अतान रसूला। काश असी अल्लाह दी अतात कर दे अल्लाह दे रसूल दी अतात कर दे। ओए लोगो मरन तो पहले पहले रज के अल्लाह दी अतात करो रज के अल्लाह दे रसूल दी अतात करो। नबी पाक फरमांदे ने जिहड़ा मेरी अतात करेगा जन्नत अंदर चला जाएगा जिहड़ा मेरी अतात नहीं करेगा नबी पाक ने फरमाया सामने जन्नत होएगी जन्नत जान तो इनकार कर देगा। सिखां दे पिछे ना लगो और जवानों गोरियां दे पिछे ना लगो और लोगो मुआशरे दे पिछे ना लगो अल्लाह दे रसूल दी अतात कर लो मरन तो पहले पहले या लैताना अतान अल्लाह व अतान रसूला। काश असी अल्लाह दी अतात कर लेंदे अल्लाह दे रसूल दी अतात कर लेंदे। ओए शिरकी बिदती ऐरे गैरे ओए छोड़ो सब की दे शिरकी बिदती ऐरे गैरे छोड़ो सब की दे चढ़ के सड़क मदीने वाली आओ दरबार नबी दे। नबी जिया दरबार शहाना किधरे नजर न आवे जेड़ा इस तो दूर सदावे ओ कदी नजात न पावे। एक दुआ कर दियो अल्लाह इस फिरका वरीयत दे दौर अंदर सानू सच्चे कुरानो हदीस ते अल्लाह चलन दी तौफीक अता फरमा। अल्लाह सानू फिरका वरीयत दी लानत तो महफूज फरमा। ओए जेड़ा छड़ के सुन्नत नबी दी नवा तरीक निकाले जेड़ा छड़ के सुन्नत नबी दी ओए नवा दीन निकाले ऐ नहीं मेरी उम्मत विचों
ਕਿਹਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਕਿਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਦੀਨ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਨਾ ਕਰ ਲਈ ਉਹ ਬੱਚਿਆ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜਨਾ ਕਬਰ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰ ਪੁੱਤਰਾ ਕਬਰ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰ ਕਬਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰ ਬੱਚਿਆ ਪੁੱਤਰ ਰੱਬ ਦਿੰਦਾ ਈ ਬੱਚਿਆ ਗਮੀਆਂ ਰੱਬ ਟਾਲਦਾ ਈ ਉਹ ਬੱਚਿਆ ਧੀਆਂ ਰੱਬ ਦਿੰਦਾ ਈ ਇਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਰਬਾਰਾਂ ਮਜ਼ਾਰਾਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਸਹੀਦਾ ਕਰਕੇ ਕਿਤੇ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਕਵੀ ਆ ਲਈ ਤਾਨਾ ਅਤਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਵਾ ਅਤਾਨ ਰਸੂਲਾ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਝੁਕ ਜਾਂਦਾ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਲਓ ਜੀ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਦਿਲੋਂ ਅੱਗੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਮਾਲਕਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਸਿਰ ਦੇ ਵਾਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨੌਵਾਂ ਤੱਕ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਦਿਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਮੰਨਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਸੁਣ ਲਓ ਇਹ ਵੀ ਸੂਰਾ ਫੁਰਕਾਨ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਹੇਗਾ ਯਾ ਲਈ ਤਾ ਨਿਤਾ ਖਸ ਦੋ ਮਾ ਰਸੂਲ ਸਬੀਲਾ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਓਏ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਸੜਕ ਮੁਹੰਮਦੀ ਓਏ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਸੜਕ ਮੁਹੰਮਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਸਿਫਤ ਸੁਣਾਵਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਬਰੇਲਵੀਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਦਿਓਬੰਦੀਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਅਹਿਲੇ ਤਸ਼ਈਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਤੇ ਹਰ ਕਲਮਾ ਕੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕਰਨਾ ਓਏ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਤੇ ਸੜਕ ਮੁਹੰਮਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਸਿਫਤ ਸੁਣਾਵਾਂ ਆ ਜਾਓ ਰਲ ਜਾਓ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸੋ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਰਿਵਾਜ ਛੱਡ ਦੇ ਰਸਮ ਛੱਡ ਦੇ ਨਾ ਆਖਿਆ ਕਰ ਬਰਾਦਰੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਨਾ ਆਖਿਆ ਕਰ ਚਾਚਾ ਤਾਇਆ ਬਾਬਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਬਰਾਦਰੀ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਛੱਡਣ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ ਕਵੇਗਾ ਯਾ ਲਈ ਤਾਂ ਨਿੱਤਾ ਖਜ਼ ਤੋਂ ਮਾ ਰਸੂਲ ਸਬੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਬੜਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਐਵੇਂ ਨਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋਇਆ ਕਰੋ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਬਾਪ ਮੇਰਾ ਮਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਬਿੱਦਤ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਰਨ ਦੇਣੀ ਕੋਈ ਸੱਤਵਾਂ ਦਸਵਾਂ ਚਾਲੀਸਵਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਚੁੱਕੇ ਸਿਹਾਬਾ 'ਚ ਨਹੀਂ ਨਬੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਦੀਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਰਸਮੋ ਰਿਵਾਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇਣੇ ਲੋਕੋ ਆਪਣੇ ਫੌਤ ਹੋਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਆਖਰਤ ਸੁਨਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਰੋ ਦੀਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਰੋ ਅਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਰਾਦਰੀ ਦਾ ਬੁੱਤ ਹੈ ਨਾ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦਾ ਬੁੱਤ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਬਰਾਦਰੀ ਅਤੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦਾ ਬੁੱਤ ਭੰਨਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਓ ਇਹ ਹੁਣ ਗੱਲ ਜਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਵੇਗਾ ਯਾ ਵਈ ਲਤਾ ਲਈ ਤਨੀ ਲਮ ਅਤਾ ਖਿਜ ਫੁਲਾਨਨ ਖਲੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਗਰੀ ਯਾਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੂਦਖੋਰ ਨੂੰ ਜਿਗਰੀ ਯਾਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ਾਨੀ ਨੂੰ ਜਿਗਰੀ ਯਾਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਜਿਗਰੀ ਯਾਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਉਂਗਲ ਲਾ ਕੇ ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈ ਜਾਏ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਦਾ ਗੰਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੇਂਦਾ ਗੰਦੇ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰਦਾ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਇਹ ਕਵੇਗਾ ਯਾ ਵਈ ਲਤਾ ਲਈ ਤਾਨੀ ਲਮ ਅਤਾ ਖਿਜ ਫੁਲਾਨਨ ਖਲੀ ਐ ਯਾਰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਗੋਡਿਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਗਿੱਟੀਆਂ ਗੋਡਿਆਂ 'ਚ ਹੀ ਬਹਿ ਗਿਆ ਇਸ ਬਦਬਖਤ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦੋਸਤ ਨਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੂਦੀ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਦੀ ਪੀਣੀ ਇਸ ਬਦਬਖਤ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਬਣ ਗਿਆ ਇਸ ਬਦਬਖਤ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਮੈਂ ਜ਼ਾਨੀ ਬਣ ਗਿਆ ਔਰ ਯਾਰਾਂ ਨੇ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸ਼ਰਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਅੱਲਾਹ ਜਾਣਦਾ
मैं बड़े बड़े नेक घराने के बच्चों को जानना, बाप भी सोने वर्गा तो माँ भी चांदी वर्गी। अल्लाह पाक ने खैरत दिखाई ने तो शर्मो हयात आ किया है, लेकिन यदा पुत्र गलत बंदे की बहनी बन गया, नशई बन गया, नशा करता करता सड़कों पर मर गया, गंदिया लोगों की बहनी बह गया, खैरों सजदे करता शराबा पींदा। अस्तगफिरुल्लाह अलियाज़ु बिल्लाह। मैं एक दुआ करनी है जरा दिलों क्या मैंने कहा, जे मालिका साड़ी औलाद नू नेक लोगों नू दोस्त बनाने की तौफीक अता फरमा। कॉलेज दियां सहेलियां ने बड़िया बड़िया गैरत वाले घराने दियां दियां बच्चियां नू फैशन प्रस्त बना दिता है, गुस्सा ना करे हो, बेखैरत बना दिता है बच्चियां नू, बेहया बना दिता है। और लोगो मुसलमानों मेरा तरला समझ लो, बेदीन बच्चियां दे कोल अपनियां बच्चियां नू ना बैण दियो, तौबा कर जाओ ऐसे कॉलेजां ते ऐसियां यूनिवर्सिटियां दे कोलो जिहड़ा साडियां बच्चियां कोलो गैरत भी पिया खुंदा ते शर्मा भी पिया खुंदा। खैर ए बंदा कहेगा काश मैं इस बंदे नू अपना दोस्त ना बनांदा, फिर जिहदी शैतान नाल यारी है ना, या लैता बैनी व बैनक बुदल मशरिकैन फबेसल करीम, कहेगा मैं ते शैतान दे पिछे ही लगा रहा, काश अल्लाह मेरे ते दे दरमियान इन्नी दूरी पा दे जिन्नी ते मशरक ते मगरब दे दरमियान दूरी है। अल्लाह नेक लोगों की दोस्ती नसीब फरमा। कबूलियत की घड़ी है इस टाइम ना, मैं डुडियाल चकवाल तो अगे भी डुडियाल, परसों मैं उत्थे प्रोग्राम ते गया, मैंने एक सवाल कर लिया बच्चे ने, शेख साहब मैं आपके बयान शुरू कर दिए सुनने, अब मैं गुनाह छोड़ना चाहता हूँ, मैं क्या करूँ। बड़ा प्यारा सवाल सी, मैं उसके जवाब दिते, मैं एक गल कही, मैं क्या पुत्र जेड़े तेरे गाफल किस्म के बदअमल ते बेअमल दोस्त ने ना, इन्हां नूं जिंदगी चो कढ़ दे, अल्लाह तेरे लिए खैर दे सारे दरवाजे ही खोल देगा। यार जुगतबाज है ते पुत्र किवें जुगतबाजी तो बचेगा, यार जे तेरा चोर है हराम खोर है पुत्र नहीं उबाज सकता। अल्लाह साडे बच्चियां नू नेक दोस्ती नसीब फरमा दे। हज़रात जीवकार आओ जी मैं अगली गल करनी चाहना, आओ मैं कुरान दे तीसरे सपाहे तीहें सपारे च लै जा सूरह फजर। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा है अल्लाह भी आ जाएंगे, फरिश्ते भी सफा च हो जाएंगे, इंज सन्नाटा होएगा कियामत वाले दिन, ते बंदा जो सारे मंजर वेखेगा ते की कहेगा, या लैतनी कदम तो लहयाती, या लैतनी कदम तो लहयाती, हाय काश इस दिन वास्ते मैं कुछ नाल लैके आउंदा, कोई जादेरा नाल लैके आउंदा, कोई सौदा नाल लैके आउंदा, काश तहज्जुद नाल लैके आउंदा, काश कुरान दी तिलावत नाल लैके आउंदा, काश रिस्के हलाल लैके आउंदा, काश नेक बानंबा अमल बच्चे लैके आउंदा, या लैतनी कदम तो लहयाती, रातां कालियां बातां कालियां जबाना कालियां सीने काले दिल काले, और बचियो आ जाओ उस दिन तो पहले पहले अपने नाल तहज्जुदां लै जाओ, उस दिन तो पहले पहले कुरान दियां पुत्रों तलावतां लै जाओ। मेरे बुजुर्गो अज ते मैं हाथ ही जोड़ना जुमे च, नाजरा कुरान शुरू कर दियो, फातिहा तो शुरू कर दियो, बुढ़िया होके कुरान सीखना कोई ऐब वाली गल नहीं जे, ए ना होवे कल कियामत वाले दिन कहो या लैतनी कदम तो लहयाती। अल्लाह उस दिन की जिल्लत तो बचा ले। यार किन्ने बैठे हो, 500 बंदा बैठा है, 1000 बंदा बैठा है, इत्थे खलो के अगर कोई बंदा जलील हो जाए बेइज्जत हो जाए दसो की पल्ले रहिंदा है। उत्थे नबी भी ने वली भी ने अगले पिछले सारे ने फरिश्ते ने, अज मेरा अल्लाह भी जाहो जलाल अंदर आया है, ते ए बंदा सारे मंजर वे के कहेगा या लैतनी कदम तो लहयाती। अल्लाह ने दूसरे मुकाम अंदर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाहा इन्नल्लाहा खबीर रोमे मलून। अल्लाह पाक सानू ज़ादे राह नाल लैके जान दी तौफीक। यार गल सुनो इधर वेखियो, यार लम्मियां ताण के बड़ा सौलिया, यार
चल यार डेली नहीं हफ्ते च एक बारी रात नूं उठ के वितर पढ़ लिया कर। चल यार जे तू पूरियां 11 नहीं पढ़ सकदा ओए दो पढ़ के एक वितर पढ़ लिया। चल यार महीने च एक बारी उठ पिया कर। अल्लाह पाक सानू आखरत वास्ते ज़ादे राह खड़न दी तौफीक अता फरमा। फरमाया ये बंदा कहेगा या लैतनी क़द्दमतु लिहयाति। अच्छा एक होर मुकाम सूरह हक़ा 29वां पारा, तवज्जो मेरे वल। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो या लैतनी लम उता किताबिया। ऐ तुसीं किड्डे खुश नसीब हो पूरे कुरान का खुलासा पै सुणदे हो। मैं चुन चुन के तुहाडे लई मौजू लैके आया अल्लाह दे फज़ल। रब दा कुरान कह रहा है ताकि उस दिन दी शर्मिंदगी तो बच जाइए। मेरे वीर रब दा कुरान कह रहा है या लैतनी लम उता किताबिया। क़यामत दा दिन होएगा जिहड़ा बंदा बदअमल होएगा, जानी होएगा, बदकार होएगा, नजायज तलकात रखने वाला होएगा, हराम खाण वाला होएगा, अयाशियां बदमाशियां करने वाला होएगा, खब्बे हाथ च पिछों उन्होंने मालनामा फड़ाया जाएगा, चेहरे का रंग काला है, बड़ा परेशान है, ढाई मार के कवेगा या लैतनी लम उता किताबिया। हाय काश मैनू मेरा मालनामा दिता ही ना जांदा, काश मैनू मेरा मालनामा फड़ाया ही ना जांदा, काश मैनू किताब मेरी फड़ाई ना जांदी। मेरे वीरियो दुआ करो अल्लाह इस जिल्लत तो महफूज फरमा। तेरे मोडे उत्ते बैठे दो बंदा खुदा नोट कर देने तेरी ओ एक एक अदा। क्यों गाला कढ़ने, क्यों खीबतां करने, किहड़े पासे पै गए बचिया, साडे करन वाले काम नहीं। असी ते कुरान हिफज़ करना है, असी ते किताबुल अज़कार हिफज़ करनी है, असी ते जिक्रे लाई से मारफते लाई तक सारी किताब हिफज़ करनी है, किहड़े पासे पै गए। तेरे मोडे उत्ते बैठे दो बंदा खुदा नोट कर देने तेरी ओ एक एक अदा। तू डायरी अपनी नो चंगा बना जिड़ी देनी कयामत नो रब ने फड़ा। फरमाया कवेगा या लैतनी लम उता किताबी। अच्छा तुसी की समझते हो कि मैं ही मुसन्नफ कुतबे कसीरा वा, मैं ही किताबा लिखना वा? ना ना, तुसी सारे ही मुसन्निफ बैठे हो, तुसी सारे ही मुअल्लिफ बैठे हो, तुसी किताबे जिंदगी लिखते हो, रोजाना दी डायरी लिखते हो, तुहाडे लिखण वाले इत्थे कंपोजर बैठे ने जिहड़े हर शै तुहाडी कंपोज कर रहे ने। अल्लाह पाक दे पाक पैगंबर ने फरमाया है क़यामत दा दिन होएगा जो करना है असी गिण के शुमार करके चंगे काम होए सच्चे हाथ च फड़ा देंगे, ते जे पुठे काम होए गिण के खब्बे हाथ च फड़ा के ते तेनू जहन्नम दा बालण बना देंगे। एक होर काश कवेगा सुनो कुराने पाक अंदर अल्लाह पाक ने की फरमाया। कहणगे या लैतना नुरद्दु वला नुकद्दिबा बे आयातना बे आयात रब्बिना वनकूना मिनल मुमिनीन। ये कहणगे काश अल्लाह सानू वापस घल दे, तवज्जो करियो, नुरद्दु सानू अल्लाह वापस कर दे, वला नुकद्दिबा बे आया ते रब्बे ना कदी भी अल्लाह दे कुरान दियां आयतां नूं नहीं चिठलावांगे, कदी भी कुरान नूं गलाफ अंदर बंद करके नहीं रखांगे, कदी भी ना फरमानी नहीं कुरान शरीफ दी करांगे, ते पक्के मोमन बन के जिंदगी बसर करांगे। अल्लाह कहणगे दबाओ जाओ ये मौका तुहानूं मिलिया है, मौका तुहानूं जवानी भी मिली, बोलो जवानी भी, पैसा भी, समझाने वाला सोना नबी भी, जिन्ना ने कुराने पाक नू कंड कीती है ना सूद खोरो ते कुरान ना टक्कर लैन वाले हो हराम खोरो, जानियो ते शराबियो ते अल्लाह रसूल दे हो भागियो, अब वेख लो अल्लाह पाक दा कुरान की कह रहे हैं। कहणगे एक दफा घल दियो एक एक कुरान शरीफ दे एक एक हरफ ते अमल करके आवांगे ते हुण तैनू पीड़ पैंदी है, हुण तैनू की प्रॉब्लम है, हुण तू सूदी कारोबार क्यों करना है? तेरे वास्ते चार शादियां हलाल ने, चार निकाह तेरे लिए हलाल ने, हुण तू जिना क्यों करना है?
ਹੁਣ ਬਦਕਾਰਾ ਬਦੀ ਕਿਉਂ ਕਰਨੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਖੁਤਬੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਕਾਨਫਰੰਸ ਉਦਣ ਜੋ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਉਹ ਅੱਲਾ ਵਾਪਸ ਕਰ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਹੈ وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُو رُءُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ अल्लाह अकल टिकाने आ गई है रो रो कैसन दुनिया अंदर भेज रब्बा एक वारी मन कुरान हदीस नबी दी ते करांगे ता बेअदारी हुक्म होशी हुन दुनिया अंदर हरगज मोल न जाना ऐ जहन्नम अग भड़क दी तुहाडा दायम ठिकाना अल्लाह सानू इस जिल्लत तो महफूज फरमा ले इन्ने आए हो दिलों क्या मैंने कहो हाँ मालिक दिल फेरेगा अल्लाह सानू इस जिल्लत तो बचा ले अल्लाह सानू जींदे जी अपनी आखिरत बनाने की तौफीक दे दे एक होर मौका आखिरी है सुनो फिर मैं नमाज खड़ी करा फरमाया इंज सारा अमालनामा बंदे दे सामने होएगा फरिश्ते होणगे अल्लाह ताला होणगे नेक पाक होणगे अज मालक दा कुफर करन वाले ना फरमानियां करन वाले कहणगे या लैतनी कुंत तुराबा काश अल्लाह मैनू मिट्टी बना दवे अल्लाह मैनू मिट्टी का जर्रा कर दे आ जिल्लत मैं ते नहीं बर्दाश्त कर सकता जो मेरे नाल हो रहा है उदड़ जो कहना ही काश मैं अज मिट्टी हो जा ते वेला ही कन खोलो वेला ही ओ कम करके टुर जा सुभान अल्लाह लखां मण सोना होवे ते ओनी खुशी नहीं आ जड़ी हदीस अल्लाह पाक ने मेरे ज़ेहन अंदर उड़ पाई है ते मैं तुहानू सुनाण लगा एक बंदा होवी है जिहड़ा कहेगा मैं मिट्टी हो जा काश मैं मिट्टी हो जा इधर होवी ने जिन्हां नू अल्लाह ने अमलां दी वजह तो नूर दे मिंबर दिते ने ते अल्लाह दे नबी भी उन्हां नू वेख के रश करदे पए ने अल्लाह दे नबी भी उन्हां नू वेख के रश करदे पए ने सोच बंदे आ सोच वक्त गवावी ना ए वेला नंग जाणाई फिर पछतावी ना सोच बंदे आ सोच दुनिया धोखा ए नफरमान दा उथे जीना औखा ए सोच बंदे आ सोच रब नू मना लै तू नाल कुरान मुहब्बतां सचियां पा लै तू सोच बंदे आ सोच ऐरा सिख कहिंदा ए अजकार छड़न वाला दुखां विच रहिंदा है सोच बचिया सोच रा सिख कहिंदा है अजकार नू छड़न वाला दुखां विच रहिंदा है सोच बंदिया सोच दुनिया फानी है कोई ना जाने केड़ी रात कबर विच आनी है सोच बंदे आ सोच दुनिया फानी है कोई ना जाने केड़ी रात कबर विच आनी है सोच बंदे आ सोच आखिर सोना है रासिख इथों टुर गए कदी नहीं आना है सोच बंदे आ सोच आखिर सोना है राश के थो टुर गए कदी नहीं आना है या लैतनी कदम तो ले हयाती किते कहेगा या लैतनी कुंत तुराबा बस इन्नी समझ लो यार हुण मैं माशाल्लाह जुमा पिया पढ़ाना ना ते थोड़ी देर तो बाद सारे बोलियो भावे हौली बोलियो असर दा टाइम होना है कि नहीं हौली बोलियो खैर ओए असर दा टाइम होना है कि नहीं असर दे टाइम आन अंदर शक है
फिर बोलो शक है। अल्लाह की कसम है और फैसला बादियो ते मुसलमानो ते यूट्यूब ते पूरी दुनिया ते मेरा खिताब सुनने वालो इंसानो, जे में जुमे तो बाद असर दे टाइम अंदर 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 कोई शक नहीं, कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। हाँ हाँ मैं कदम अगे वधना, शक किया जा सकता है, ये अंदर तो शुभा किया जा सकता है, पता नहीं असर का टाइम आए ना आए, सूरज रुक जाए, लेकिन मैं पैदा करने वाले किबरिया की किबरियाई की कसम जे ऐ जिन्हिया मैं आरजूं दसिया ने, हसरत दसिया ने, ख्वाहिशा दसिया ने, कोई कह रहा है मैं अल्लाह का फरमा बरदार बन जाता, कोई कह रहा है मैं रसूल का ताबेदार बन जाता, कोई कहता मैं नबी के रस्ते से चल, कोई कहिंदा इस गंदे यार दी बैणी मैं ना बैंदा, कोई कहिंदा काश मैं सरमाया अपने नाल लेके आउंदा। ओए लोगो असर दे टाइम अंदर आन अंदर शक हो सकदा जे, रब दी कसम है इन्ना गल्ला अंदर कोई शक नहीं जे, इन्ना आरजुआ अंदर कोई शक नहीं जे, इन्ना जिल्लत अंदर कोई शक नहीं जे, इन्ना घड़िया अंदर कोई शक नहीं जे। तेरी मत मार दिती है फेसबुक ने, कदी रब दी बुक खोल ते तेरिया अखां खोले, कदी रब दी बुक खोल तेरे तो फहाशी दा और यानी दा हराम दा छाला माला उतरे। अल्लाह दे हुजूर मैं दर्द दिल ना दुआ करना, अल्लाह सानू उस दिन दी जिल्लत तो महफूज फरमा, अल्लाह उस दिन दिया इन्ना आरसुआ ते तकलीफा तो महफूज फरमा, और अल्लाह पाक सानू अपने अर्श दा साया दे के बगैर हिसाब दे, अल्लाह सानू अपनी जन्नत दा मेहमान बना। फिर जांदा जांदा एक गल एक बारी तेनू मैं फिर कह जाना, सोच ओ बंदिया सोच, दुनिया धोखा ए, नफरमान दा ओथे जीना औखा ए, सोच ओ बंदिया सोच, ऐ रासिख कहिंदा ए अज़कार नू छड़ के बंदा दुखां विच रहिंदा ए। आखरी गल सुन लो फिर मैं नमाज खड़ी कर दियां, सोच ओ बंदिया सोच, आखिर सौना ए, क्यों नहीं कबर च सौना ही है ना, कोई नहीं इत्थे उठ पिया कर यार, है बड़ी भी लेट है चाली यार, कोशिश करके पांच बजे उठ पिया कर। और जवाना कदी कदी ए मिठा घुट पी के तो वेख, सौना आखिर सौना, सोचो बंदे ए घड़ी है टोए च डिग के, गड्डी तबाह करवा के, लत्तां पनवा के, फिर जो कहना है यार आखे लग ही जाता ब्रेक पहले, बोले हो ना ब्रेक पहले, हूँ की फायदा इन्होंने गलों का, हूँ ब्रेक ला ही भावे, ब्रेक तो लग गई जड़ी लगनी सी, उन्हें लवा ली तेरी ब्रेक। सोच बंदे आ सोच, आखिर सौना है, रासिख इतों टुर गया कदी नहीं, जी अबू फौत हो गए कितने अब्बा, कदी आए नहीं अबू जी। मैं तो एक परवाने नूं सुनिया, मैनूं आंदा शेख मेरा तो अबू नाल प्यार ही इन्ना सी, मेरी हट्टी भी है मेरी मिल भी है, मैं कहना अल्लाह सारा कुछ लै जा एक मिनट वास्ते, मैनूं अबू दे दे, मैं अपने अबू दे कदमां च बह जावां। सोच बंदे आ सोच, आखिर सौना है, रस खेर तो टुर गया कदी नहीं आउना ए, सोच बंदे आ सोच, दुनिया धोखा ए, ना फरमान दा ओथे जीना औखा ए। अल्लाह सानू फरमा बरदारी वाली जिंदगी नसीब फरमा, अल्लाह फरमा बरदारी वाली मौत नसीब फरमा। मैं बस ना माशाल्लाह तबारक अल्लाह तुहानू अज कुरान दा ओ मौजू सुनाया जिहड़ा बड़ा जरूरी मौजू है यार, घटा मिट्टी बंदे दे पै जांदा, पैसा आवे तो बंदा पटड़ियों लै जांदा, उद्दा मिले तो बंदा पटड़ियों लै ही जांदा। एम पी एम एन ए वजीर मिनिस्टर एस एच ओ छोटे वड्डे दुनियादार, इन्हां लोगों नूं वेख के हिम्मत ना हारे हो, बेअमल ना बने हो, ना फरमाना वास्ते हो, हसरत का दिन बड़ा भारी दिन होना है। अल्लाह उस दिन की जिल्लत तो महफूज फरमा। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वलहमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मकरूज आदमी कौन सा वजीफा करे, कर्जा उदा हो जाए, वो पता इस तरह करे, अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिका व अग्निनी बिफज़लिका अम्मन सिवा, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा अग्फिरली। ए सैट पढ़िया करे, जिहड़ा बंदा सैट पढ़ता है ना
पहली तो गल करजा उत्ते चढ़दा नहीं, जे चढ़ जाए तो अल्लाह ला दिंदा है। अल्लाहु मगफिनी बे हलालिका अन हरामिका व अगनिनी बे फजलिका अम्मन सिवा अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व अला आले अल्लाहुम मगफिर ली। ये सेट पढ़ो इंशाअल्लाह अल्लाह करम करे। अशेख साहब पिछले जुमे को भी सवाल किया था कि इमाम के मिंबर पर आने से पहले मखसूस अशिया के साथ ऐसे बंदे की जगह रखना जो अभी घर से भी नहीं आया, वहाँ वहाँ पता नहीं अगर की रहा। बहरहाल कोशिश करनी चाहिए इस तरह किसी की जगह जुगा ना मिलो, कोशिश यही करो कि अगर कोई लेट आ गया तो जिथे उन्होंने जगह मिलती इंशाल्लाह उत्थे बह जाए। जेडे साथी पहले आते हैं उन्होंने भी जगह देनी चाहिए है। तो बाकी कोई नहीं, इन्हां गल्लां च ना बड़ा सीना कुशादा रखा करो, कोई नहीं इंशाल्लाह। एक बंदे की ख्वाहिश थी कि मैं अगे आवा, वो किसी वजह तो लेट हो गया, पिछे भी हो गया, तो वह वेखण च पिछे आ नीयत के पारों अगे ही आ। अल्लाह नूं मैं वंड कढ़नी आउंदी है, बोलो रब नूं वंड कढ़नी। मालक नूं पता है मैं कि नीयत में पिया जुमा पढ़ाना, तो तुहाडा भी पता है कड़ी सोच लैके बैठे हो। तो जो कई कई ऐसे बंदे ने जिन्होंने जुत्ती पा के बार बाद चो जाना, अल्लाह ने कहना नामा इमां च लिख ला इन्हें मौलवी अब्दुल मनान रासख पिछे एक जुमा नहीं पढ़िया, इन्हें 700 जुमे पढ़े ने। इस हाथ नीयतां ते आके गल मुकदी है। तो कोशिश करो कि जेडे साथी को लेट हो जाए जिते जगह मिले इंशाल्लाह बह जाओ। बस अल्लाह पाक की करनी है, जेड़ा मौजू मैं आके शुरू करना सी उमरे तो बाद अजे तक शुरू नहीं हो रहा, तो मेरा फिर उमरे का इरादा बनता पाया। मैं क्या फिर एक होर करके आके फिर ही शुरू करेंगे। तो दुआ करो बस ना पढ़ दिया गल जेन च आ जाती है, फिर गल उधर टुर पैंदी है। भी मालिक की रहमत है, अल्लाह पाक ने बरकत फरमाई है। उस मौजू जिहड़ा मैं मस्जिद नबी च बह के सोचे है वह अजे शुरू नहीं पिया हुंदा, लेकिन कोई नहीं हौली हौली इंशाल्लाह। वह की कहते हैं कि जिनी भिजदी उन्नी भारी हुंदी है, है? तो कोई नहीं इंशाल्लाह वह मौजू उन्ना ही बेहतर हो रहा है। दुआ करो अल्लाह पाक अल्लाह सानू किसी तरह माफ़ कर दे। अच्छा गल सुनो, ये मालक में कह दिया करो कोई टेंशन, वो मालिका गल गल आ मैं इधरों भी लिबड़िया, इधरों भी लिबड़िया, इधरों भी लिबड़िया, तो पिछों भी लिबड़िया, उत्तों थल्यों भी लिबड़िया, तो मैनू यह भी नहीं पता मैनू माफ़ी किवें लभनी है। ये मैनू कोई नहीं पता, जिदा भी हुंदा है मैनू किसी तरह बस माफ़ कर। ये हुण तैनू पता है कि राह किवें कढ़ने ने, ये सारे राह मालिका तू ही कढ़ना है। जे हज़रत यूनस वास्ते बैग गेयर लग सकता कि नहीं मच्छी के पेड़ च, और बैग गेयर लगा कि नहीं आए आए, तो मालका तू मैनू बस माफ़ कर दे। दुआ करो अल्लाह साडे गुनाह माफ़ फरमा। आह जड़िया घड़िया ने ना अल्लाह इन्हां ज़िल्लतां तो सानू महफूज़ फरमाए।